guys, welcome back to another new vlog. I hope सब लोग मस्त होंगे। चुप, बिल्कुल चुप। Guys, मैं बिल्कुल मस्त हूँ। तो guys, जैसे कि आप देख सकते हैं मैं तैयार हो चुका हूँ। नहीं। और अभी हम लोग को जाना है guys बाइक का जो तीसरा सर्विसिंग है वो आज होने वाला है guys। तुम्हारे कुछ पूछा मैंने कुछ। तो चलिए चलते हैं बाइक का सर्विसिंग करते हैं और साथ में मेरा दोस्त भी जाएगा तो उसको भी रिसीव करते हैं और चलते हैं सर्विसिंग कराने के लिए। ओके। तो गाइस ब्लॉग में बने रहे हैं, ब्लॉग को करते हैं गाइस कंटिन्यू। सो गाइस अभी ले लेते हैं चश्मा, ये है बाइक का चाबी और ये गाड़ी का पेपर। हेलमेट लेके नहीं जाएंगे क्योंकि बहुत गर्मी है। सही पकड़े हैं। गाइस अभी गाड़ी का पेपर यहाँ रखे हैं, दोस्त मिलते ही निकाल लेंगे। और ये रहा बाइक का चाबी, फिलहाल चश्मा पहन लेते हैं। सो गाइस अभी फिलहाल आ चुके हैं दोस्त के घर में और देखते हैं कब तक निकलता है बाहर। A few minutes later. अरे यार, तो गाइस ये जाएगा साथ में मेरा दोस्त। सो गाइस अभी हम लोग निकलने वाले हैं कतरास के लिए। अच्छा, हमको सिखा रिया है। सो गाइस फिलहाल अभी पहुंच चुके हैं श्यामडी और अभी हम लोग को लेना है गाइस फ्यूल पेट्रोल गाड़ी के लिए। चलिए लेते हैं। तो ये हम लोग आ चुके हैं, फिलहाल लेना है पेट्रोल। हम मालूम है तेरे बाप को मत सिखा, चल। तो गाइस अभी फिलहाल फ्यूल लेके चलते हैं आगे सर्विसिंग सेंटर के लिए जहाँ बाइक सर्विसिंग करना है। तो फिलहाल बाइक यहाँ रख के हम लोग जा रहे हैं एटीएम पैसा निकालने के लिए। चलो तो गाइस ये है बाइक सर्विसिंग के लिए। ओके। तो गाइस फाइनली जो बाइक जो था सर्विसिंग था वो हो गया है और अभी हम लोग निकल रहे हैं आगे और भी बहुत काम है। झूठ बोल रहा है। चलिए उसको भी कर लेते हैं, उसके बाद से गाइस कुछ खाएंगे, उसके बाद भी घर जाएंगे। मैं नहीं मानता। इसको लेना है गाइस पेपर, कौन सा देखते हैं। हम लोग सामान खरीद लिए हैं, अभी चलते हैं कुछ खाएंगे उसके बाद से घर की ओर।
तो गैस हम लोग पहुँच चुके हैं जहाँ पे हम लोग को खाना है कुछ। सो गाइस अब हम लोग निकलने वाले हैं घर की ओर। सो गाइस उधर मौसम खराब हो चुका है, तो पता नहीं घर जाते जाते बारिश भी हो सकता है। देखते हैं क्या होता है। सो गाइस जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ बारिश स्टार्ट हो गया, हम लोग फंस गए हैं। और यहाँ इधर गाड़ी खड़ा है गाइस, और इधर दोस्त अभी रुके हुए हैं। देखते हैं कब छूटता है पानी, फिर चलेंगे घर। तो गाइस बारिश छूट गया है और अभी हम लोग जाने वाले हैं घर। तो गाइस फाइनली हम लोग आ चुके हैं घर, और इधर गाइस बहुत ही ज़्यादा ही बारिश हो रहा है। जैसे कि आप देख सकते हैं हम भीग गए हैं। उसके बाद घर आए हैं गाइस, तो आप लोग के लिए ब्लॉग लाए हैं छोटा सा। आई होप ये ब्लॉग सबको अच्छा लगे, एंड हम लोग ट्राई करेंगे गाइस जल्दी से जल्दी न्यू ब्लॉग आए। तब तक अपना ध्यान रखें, एंड गाइस जल्दी न्यू ब्लॉग में मिलते हैं। बाय बाय, जय हिंद।